हाय दोस्तों, आज हम बात करेंगे टोरेक्स जूनियर सिरप के बारे में। ये सिरप किस किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है, कितनी मात्रा में इसका यूज़ किया जाता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके ब्रांड के बारे में। इसका जो ब्रांड होता है वो टॉर कंपनी द्वारा बनाया जाता है। और ये सिरप जब किसी बच्चे को कफ हो जाता है यानी खांसी आती है तब उस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है। पहले हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। इसका जो प्राइस होता है वो 70 से 80 रुपये के बीच में आसानी से मिल जाता है। इस सिरप की जो डोज होती है आपको 5 ml दिन में 3 बार लेनी है। ये सिरप बच्चों को लगभग 2 साल से 6 साल तक के बच्चों